आप भी जब बच्चे की मालिश करते हो तो उस समय जॉइंट्स में से कड़कड़ की आवाज आती है, क्लिकिंग साउंड आता है और आपको ऐसा लगता है कि बच्चे के जॉइंट्स में कोई प्रॉब्लम तो नहीं है। देखो, हमारे जॉइंट्स में होता है साइनोवियल फ्लूइड और इस साइनोवियल फ्लूइड में डिजॉल्व होती है कुछ गैसेस जैसे नाइट्रोजन, कार्बन डाइऑक्साइड और बहुत कम मात्रा में ऑक्सीजन। जैसे ही हम मालिश करते समय जॉइंट स्पेस को बढ़ाते हैं तो ये जो गैसेज हैं जो डिजॉल्व होती हैं साइनोवियल फ्लूइड में सडनली बबल्स में कन्वर्ट हो जाती हैं और एक पॉपिंग साउंड आता है। तो ये कंप्लीटली नॉर्मल है, इसमें आपको परेशान होने की जरूरत नहीं है। परेशान तब होना है जब हम ज्वाइंट को मूव करें और बच्चा रोए, ज्वाइंट सूजा हुआ हो, उसमें लालपन हो, बच्चे को बुखार आ रहा हो और बच्चा कोई एक साइड का अपना लिम्ब मूव ना कर रहा हो। अदरवाइज ये क्लिकिंग साउंड कंप्लीटली नॉर्मल है। इन्फॉर्मेशन पसंद आई हो तो और भी लोगों के साथ शेयर करें और चैनल को फॉलो करना ना भूलें।